नमस्कार बंधुगण, श्री गणेश चैनल को आपण मान को स्वागत। जदि आपण माने मो चैनल को सब्सक्राइब करि नाहंती तबे अनुरोध सब्सक्राइब करने, लाइक भी करेंगे, शेयर करेंगे एवं कमेंट निश्चित भाव में करेंगे। आज विषय वस्तु युद्धर विभीषिका कौन करिछि समाज को आउ भविष्य में कौन करदेव। गोटे कथा देखु, जो देश जिते उन्नत ता पाखरे सेते विध्वंसकारी हथियार। रशिया हो, अमेरिका हो, जर्मन हो, जापान हो, जी भी हो, डेभलप कर सत, किंतु ये जो मारणास्त्र सब तैयारी करुछ, मनीष तो टिके पवन विषाक्त हो मरी जाउछि, टिके वायु जो मृत्तिका विषाक्त हेले कि टिके फूड पॉइजन हेले मरी जाउछि। तो मनीष मारिया पई एते भयंकर अस्त्र तैयारी करिया कोन दरकार। हाँ, समस्ते कहवा ना देशर सुरक्षा पई आम करुछ, देशर सुरक्षा पई करुछ जे तुम देश सीना सुरक्षित हेबो, किए भी कहबो किए तार ग्यारंटी देबो तुम देश सुरक्षित हेबो। जो देश जेते बड़ हथियार तैयारी कर रखिछि अन्य देश मध्य ताठू उन्नत धरणर हथियार तैयारी कर रखिछि। मनुष भितर मनुष पणिया हजि जाइछि बोली आज ये सब हथियार तैयारी होछि, सब युद्ध होछि। आउ धन गर्व रे गर्वी हुई बड़ बड़ धनी देश माने ये सब हथियार तैयारी करुछन्ति, अन्य देश को बिक्री करुछन्ति, आहरी धन उपार्जन करुछन्ति। तेणु अति लोभे तंती मृत्यु भलिया, लोभरु मृत्यु ठीक सहीपरि ये हथियार तैयारी बिक्री होछि एवं परीक्षामूलक भाव विभिन्न प्रकार युद्ध करी यार व्यवहार करा जाउछि। केते धन जीवन मरि जाउछन्ति, नष्ट होछि। गोटे उदाहरण देबी, धरतु गोटे परिवार ता पिला मानकु पढ़ेई मनुष्य कला बेलू एडे युद्धर हथियार पड़ी ता पिला माने मरीगले। कौन है शिशु से बाप माँ कौन पाइले, से माने मला बेलू कौ सुख पाइले कि दुख पाइले। लोकों को दुख देवाई ये सब हथियार तैयारी। जदि समस्त टिके मानविकता भितर बंचते हथियार आवश्यक नहीं। सब देश निजर व्यवसाय करेंगे, आंतर्जातिक स्तर में व्यवसाय करेंगे, किंतु ये हथियार व्यवसाय नुहे, भल व्यवसाय करेंगे, खाइबे पीबे बंचे, शिक्षित हे, समाज को सुस्थ रखी बास मनुष्य तो बहुत दिन तिष्ठिब ना। ये तो मर्त्यधाम ये भगवान मध्य जन्म नहीं कि मृत्युवरण कर बास कई दिन जीवन पाई आम कहीं बाड़िया बाड़ी हाँ युद्ध करवा एते क्षति हो, जो क्षति किए भर क्या घर पुटे मरीगले कि झीटे मरीगले कि संसार बुड़ीगले शांति किए दब, किए बुझे पार, कि क्षतिपूरण आम देवा। परिवार तो नष्ट होगा। देश युद्ध हारू बा जितु देश युद्ध कर लोकर परिवार बुड़ेगला। से देशर नेता मान को धिक, से लोक देशर उद्भावन को धिक, आविष्कार को धिक, उन्नति को धिक। युद्ध को बंद कर युद्ध न कर जदि शांति रे बंचिबा कौन हो पारनि। ये नाटो फाटो एत कथा कौन दरकार, कहीं अमेरिकार नाटो रक्षा करने कौन दरकार। अमेरिका कहीं एत गुड़ा देश को सांगे रखी नाटक कर तार उद्देश्य कौन। अमेरिका को समस्ते माने गोटे भल डेभलप देश भावी से चाकरी कर पाठ पढ़ुं। अमेरिका निंदनीय, निंदा करने उचित। कारण कौन तुम उन्नति कर, जब तुम उन्नति कर तुम पाखे जब किसी लोक चाकरी कर भल चलुँचा तो भल। नाटोटा को कहीं रखिछ, नाटो तुम कौन दरकार, अमेरिकार नाटो कौन दरकार गोटे क्वेश्चन नुह। से नाटो कौन पाई कर, से ये नाटो कर विश्व युद्ध को आह्वान कर। गोटे देश जो नाटो गढ़ी अन्य देश विरोध में जावाई चाहूँगी, अन्य देश निश्चय से बुझीपार कहीं कूटनीति सबुठी अच्छी। अमेरिका कूटनीति सब तेणु से कूटनीतिर शिकार हवा भयर अन्य देश माने युद्ध लड़िया तैयार, नाटो को भांगिया तैयार। कहीं नाटोटा को भांगी दौन, बिना नाटोरे कौन देश रही पृथ्वी रही। जिते सब कहीं उन्नत नथिले से कौ नाटो थिला।
ଯେତେବେଳେ ମଣିଷ ଜଙ୍ଗଲ ଭିତରେ ପଶୁ ହେଇକି ବଢ଼ୁଥିଲା ସେତେବେଳେ କେଉଁ ନାଟ ଥିଲା। ତମେ ଆଜି ଟିକେ ସଂସ୍କାରୀ ହେଇଗଲ, ଟିକେ ଉନ୍ନତ ହେଇଗଲ, ଶିକ୍ଷିତ ହେଇଗଲ, ତମ ପାଖରେ ପଇସା ହେଇଗଲା, ହତିଆର ହେଇଗଲା, ତମେ ସେଇଠୁ ନାଟ ଗଢ଼ି ନାଟକ ଟିକେ କଲ ଆଉ କ'ଣ। ନାଟରୁ ନାଟକ ମନେ ରଖନ୍ତୁ, ଏ ଯେଉଁ ଯୁଦ୍ଧ ହେଉଛି ଏଇଟା କେବେ ହେଲେ କାହା ପାଇଁ ଭଲ ନୁହେଁ। ପ୍ରଳୟଙ୍କରୀ ଯୁଦ୍ଧରେ ଯେଉଁ ସବୁ ମାରଣାସ୍ତ୍ର ବ୍ୟବହାର କରାହେଉଛି ସେ ବାୟୁମଣ୍ଡଳକୁ କେତେ ଦୂଷିତ, କେତେ ବିଷାକ୍ତ ଆଉ କେତେ ଉଷ୍ମ କରୁଛି, ତାର ପ୍ରଭାବଟା କାହା ଉପରେ ପଡ଼ୁଛି। ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରଷିଆ, ୟୁକ୍ରେନ ଆଉ ଇସ୍ରାଏଲ ପାଲେଷ୍ଟାଇନ ଭିତରେ ଯେତେ ମାରଣାସ୍ତ୍ର ମରା ହେଇଗଲାଣି, ଆ ପୂର୍ବରୁ ମଧ୍ୟ ଅନେକ ଯୁଦ୍ଧ ହେଇଛି। ତେଣୁ ଆଫଗାନିସ୍ତାନକୁ ମଧ୍ୟ ଯୁଦ୍ଧ କରି ଆମେରିକା ନିଜ କରାୟତକୁ ରଖିଥିଲା। ଯେତେ ପ୍ରକାର ମାରଣାସ୍ତ୍ର ବ୍ୟବହାର କରାଯାଉଛି ତାର କୁପ୍ରଭାବ କ'ଣ ଆମ ପରିବେଶ ଉପରେ ଜମା ପଡ଼ୁନି ଟିକେ ଚିନ୍ତା କଲେ। ଆଉ ଯଦି ତାର କୁପରିଣାମଟା ଆମ ସମାଜ ଉପରେ ପଡ଼ୁଛି, କେହି ତ ଜଣେ ସ୍ୱର ଉତ୍ତୋଳନ କରିବା ଉଚିତ। ଆଜି ମୁଁ କହୁଛି, ମୋ କଥାକୁ କିଛି ଲୋକ ଭଲ ଭାବିପାରନ୍ତି, କିଛି ଲୋକ ଭୁଲ ବି ବୁଝିପାରନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଯେଉଁମାନଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ ଭୁଲ ବୁଝୁଛନ୍ତି ସେମାନେ ଟିକେ ନିଜର ମାନସିକତାକୁ ଫେରେଇ ଆଣନ୍ତୁ ମୋ ପରି। ଆଉ ଦେଖନ୍ତୁ ପ୍ରକୃତରେ ଶାନ୍ତି ଜୀବନ କେଉଁଠି ଅଛି। ବାଂଲାଦେଶରୁ ତାଙ୍କ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଆସି ଭାରତରେ ସରେଣ୍ଡର କରିଛନ୍ତି। କାହିଁକି? ଭାରତ ଗୋଟେ ଶାନ୍ତି ଦେଶ, ଭାରତ ଯୁଦ୍ଧ ଚାହେଁନି। ଯଦି ପୃଥିବୀରେ ସବୁ ଦେଶ ସେଇଭଳିଆ ହେଇଯାନ୍ତା, ଏ ମାରଣାସ୍ତ୍ରର ଆବଶ୍ୟକତା କ'ଣ, ଯୁଦ୍ଧର ଆବଶ୍ୟକତା କ'ଣ? କେତେ ଲୋକ ଶାନ୍ତିରେ ବଞ୍ଚନ୍ତି। ସମସ୍ତେ ଜନ୍ମ ହୋଇଛୁ ଶାନ୍ତିରେ ବଞ୍ଚିବା ପାଇଁ, କେହି ଜନ୍ମ ହୋଇନି କ୍ରୂର ଭାବରେ ମରିବା ପାଇଁ। ତେଣୁ ଯୁଦ୍ଧ ସମସ୍ତଙ୍କ ଭିତରେ ଅଶାନ୍ତି ସୃଷ୍ଟି କରୁଛି। ମୋର ଅନୁରୋଧ, ସମସ୍ତେ ଏହି ବାର୍ତ୍ତାକୁ ସବୁଆଡ଼େ ପଠାଇ ପାରନ୍ତୁ ମୋର ଚ୍ୟାନେଲ ମାଧ୍ୟମରେ, ଏବଂ ଏହି କଥା ଲୋକଙ୍କ କାନରେ ପଡ଼ୁ। ସମସ୍ତେ ଯୁଦ୍ଧରୁ ଓହରିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରନ୍ତୁ। ଯେପରି ଭାରତ ଯୁଦ୍ଧ ଚାହେଁ ନାହିଁ, ସେହିପରି ବିଶ୍ୱର ସବୁ ଦେଶ ଯୁଦ୍ଧ ବିରତିକୁ ଭଲ ପାଆନ୍ତୁ। ରହିଲି, ନମସ୍କାର।